नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। आज हम आपको एक ऐसा उपाय बताने जा रहे हैं जो आपके घुटनों का दर्द कैसा भी हो, चाहे घुटने मोड़ते वक्त या चलते वक्त चटकने की आवाज़ आती हो, तो 7 दिनों में ही सही कर देगा। घुटनों का दर्द उम्र बढ़ने के साथ साथ बढ़ता रहता है। कई घुटनों में दर्द चोट लगने की वजह से या फिर गठिया रोग के होने की वजह से भी होता है। लेकिन कई लोग ये कहते हैं कि घुटनों को ग्रीस खत्म हो गई है, इसलिए हमें दर्द हो रहा है, या फिर यूरिक एसिड का शरीर में ज़्यादा बढ़ जाना भी इसके दर्द की वजह है। कई बार तो घुटनों का दर्द इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि वह सहन भी नहीं कर पाती और व्यक्ति का बुरा हाल हो जाता है। एक्सरसाइज करने से हम इस दर्द से कुछ हद तक मुक्त हो सकते हैं, क्योंकि इससे एक तो घुटनों की जकड़न खत्म हो जाती है और दूसरे घुटनों की गति को आसान कर देती है और इससे दर्द भी कम हो जाता है। अगर हमारे घुटने सही काम नहीं करते तो हमें चलने फिरने में दिक्कत हो जाती है और घुटनों को मोड़ने और सीधे करने में भी समर्थ नहीं होते। घुटनों पर लालिमा व सूजन बनी रहती है और घुटनों को मोड़ते हुए चटकने व टूटने जैसी आवाज़ आने लगती है। जिस पैर के घुटने में दर्द होता है उन पैरों में गुनगुनी सी होने लगती है। तो आज हम आपको घुटनों में होने वाले दर्द से बचने के लिए एक ऐसा उपाय बता रहे हैं जो आपके घुटनों के दर्द को कम ही नहीं करता, बल्कि आपके दर्द को भी जड़ से खत्म कर देता है। तो आइए जानते हैं दोस्तों उस उपाय के बारे में। इसके लिए हमें 3 चीज़ें चाहिए: एक छोटा चम्मच हल्दी, एक चम्मच शहद और एक चुटकी भर चूना। जो इसको बनाने की विधि है, आपने अब क्या करना है, इन तीनों सामानों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेना है और थोड़ा सा पानी डालकर पेस्ट जैसा बना लेना है। आप इस सामान को थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं अगर आपके घुटने पर यह कम पड़े। अब इस पेस्ट को अपने घुटनों पर लगाएं और 10 मिनट तक मालिश करें। और यह उपाय आपने रात को सोते हुए करना है। अब जब आप मालिश कर लें तो इस पर कोई सूती कपड़ा या फिर बैंडेज बांधकर सो जाएं और सुबह गुनगुने पानी से घुटने को धो दें। इस उपाय से आपका दर्द कहाँ चला जाएगा आपको खुद ही पता नहीं चलेगा और यह आपने लगातार 7 दिनों तक करना है और आपका दर्द कैसा भी हो जड़ से खत्म हो जाएगा। इसके साथ ही आपने कुछ बातों पर ध्यान देना है। घुटने के दर्द को खत्म करने का उपाय आपने कुछ बातों का वसा युक्त भोजन एक तो नहीं करना और प्रोटीन युक्त खाना नहीं खाना है। आलू, शिमला मिर्च, हरी मिर्च, लाल मिर्च और ज़्यादा नमक, बैंगन ये नहीं खाने हैं। घुटनों की गर्म व बर्फ के पैड से सिकाई करें। घुटनों के नीचे तकिया रखें। वजन वजन कम रखें और इसे बढ़ने ना दें दोस्तों। ज़्यादा लंबे समय तक खड़े ना रहें। आराम करें, दर्द बढ़ाने वाली गतिविधियां ना करें, नहीं तो आपका दर्द बढ़ जाएगा और आप इसे सहन नहीं कर पाएंगे। सुबह खाली पेट 3 से 4 अखरोट खाएं, पालक खाएं, विटामिन ई युक्त खाना खाएं और धूप सेकें। और इस बात को ध्यान रखने के साथ ही आप इस उपाय को करें, आपका घुटनों का दर्द जड़ से खत्म हो जाएगा दोस्तों। बहुत ही कारगर उपाय है ये। आगे भी हम आपके लिए ऐसी ही स्वास्थ्यवर्धक जानकारियाँ लेकर आते रहेंगे। इसके लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को जरूर दबा देना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।